अगर इस टॉय को आप गिरा देते हो तो इसका रिएक्शन आपको हिलाकर रख देगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत गुस्सा है। लेकिन इस आदमी को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता, तो ये भी सेम उसी टॉय को मंगा लेता है और इसकी अच्छे से अनबॉक्सिंग कर लेता है और फिर इसको कुछ इस प्रकार खींचने लगता है। इसके बाद इसको लेकर अपनी छत पर आ जाता है और इस टॉय को 20 फीट की ऊंचाई से नीचे गिरा देता है। इसके बाद बहुत ही स्पीड के साथ उसको उठाने भाग जाता है। लेकिन क्या वो टॉय गुस्सा हुआ है या फिर नहीं, लेकिन वो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीज रखी जाए, एक तरफ आपके प्यारे से घर का पानी और दूसरी तरफ दुकान का बोतल वाला पानी, तो आप किसको पसंद करोगे? मेरी तरह अपने प्यारे से घर के पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। लास्ट में इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके रीमिक्स पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर क्लिक करेंगे तो ऐसा मैजिक होगा।